और बड़ी खबर रायपुर से, जहां पर लगातार बारिश के बीच बड़ा हादसा टला। राजधानी में लगातार हो रही बारिश से टिकरापारा थाना की बाउंड्री वॉल ढही, दीवार की चपेट में आकर 2 वाहन हुए क्षतिग्रस्त। लगातार बारिश के बीच बड़ा हादसा टला। हादसे में किसी को चोटें नहीं आई। तो रायपुर में बारिश के बीच एक बड़ा हादसा टल गया, जहां पर बारिश से टिकरापारा थाना की बाउंड्री वॉल ढही, दीवार की चपेट में आकर 2 वाहन क्षतिग्रस्त हो गए। लेकिन गनीमत रही कि किसी भी तरह की जनहानि इसमें नहीं हुई।